मैथिली शरण गुप्त जी का जन्म 3 अगस्त 1886 ईस्वी को झांसी जिले के चिरगांव नामक स्थान पर एक संपन्न वैश्य परिवार में हुआ था। इनके पिताजी का नाम सेठ रामचरण गुप्त और माता का नाम काशीबाई था। इनके पिता को हिंदी साहित्य से विशेष प्रेम था। गुप्त जी पर अपने पिता का संपूर्ण प्रभाव था। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के संपर्क में आने के बाद में इनके साहित्य में और पर्याप्त निखार आया। भारत सरकार ने इन्हें 1954 में पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया। गुप्त जी 12 दिसंबर 1964 को माँ भारती का सच्चा सपूत सदा के लिए पंचतत्व में विलीन हो गया। लेकिन इन्होंने अपने जीवन काल में जो रचनाएं लिखी हैं वो बेहद महत्वपूर्ण हैं। गुप्त जी ने अपने रचना काल में लगभग 40 मौलिक काव्य ग्रंथों की रचना की है, जिनमें भारत भारती, साकेत, झनकार, पंचवटी आदि उल्लेखनीय हैं। भारत भारती में हिंदी भाषियों में जाति और देश के प्रति गर्व और गौरव की भावना जगाई है। रामचरितमानस के बाद हिंदी में राम काव्य का दूसरा प्रसिद्ध उदाहरण साकेत है। यशोधरा और साकेत मैथिली शरण गुप्त ने 2 नारी प्रधान काव्य की रचना की है। आइए अब हिंदी साहित्य में इनके स्थान को देखते हैं। मैथिली शरण गुप्त जी के काव्य में राष्ट्रीयता और गांधीवाद की प्रधानता है। इनके काव्यों में राष्ट्र प्रेम की झलक अधिक देखने को मिलती है। इन्होंने भारत के गौरवमय अतीत के इतिहास और भारतीय संस्कृति की महत्ता का खोजपूर्ण प्रतिपादन किया है। गुप्त जी की कीर्ति भारत में भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के समय बहुत ही प्रभावशाली सिद्ध हुई थी। इसी कारण से महात्मा गांधी जी ने इन्हें राष्ट्र कवि की उपाधि दी और उन्हें सम्मानित किया। आज भी हम सब लोग उनकी जयंती को एक कवि दिवस के रूप में मनाते हैं। गुप्त जी ने अपनी रचनाओं में जो उनकी भारत भारती है उसमें राष्ट्र प्रेम बहुत प्रमुखता से दिखता है। गुप्त जी ने स्वदेश प्रेम को दर्शाते हुए उसने वर्तमान में देश की दुर्दशा से उबरने के समाधान खोजने का संपूर्ण प्रयोग इसमें किया है। मैथिली शरण गुप्त जी की एक कविता जो मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ, नर हो ना निराश करो मन को, इस प्रकार है। नर हो ना निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो। ये जन्म हुआ किस अर्थ अहो, समझो जिसमें ये व्यर्थ ना हो। कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर हो ना निराश करो मन को। संभलो कि सोयो ना जाए चला, कब व्यर्थ हुआ सदुपाय भला। समझो जग को ना निरा सपना, पथ आप प्रशस्त करो अपना। अखिलेश्वर है अवलंबन का, नर हो ना निराश करो मन को। जब प्राप्त तुम्हें सब तत्व यहाँ, फिर जान सकता है वह सत्व कहाँ। तुम स्वत्व सुधा रस पान करो, उठ के अमृत विधान करो। दब रूप रहो भवकानन को, नर हो ना निराश करो मन को। निज गौरव का निज ज्ञान रहे, हम भी कुछ हैं ये ध्यान रहे। मरणोत्तर गुंजित गान रहे, सब जाए अभी परमान रहे। कुछ ना तजो निज साधन को, कुछ हो ना तजो निज साधन को, नर हो ना निराश करो मन को। प्रभु ने तुमको दान किए सब वांछित वस्तु विधान किए। तुम प्राप्त करो उनको ना अहो, फिर समझो फिर है यह दोष किसका कहो। समझो ना अलग किसी धन को, नर हो ना निराश करो मन को। किस गौरव के तुम योग्य नहीं, कब कौन तुम्हें सुख भोग्य नहीं। जान लो तुम भी जान हो तुम ही जगदीश्वर के, सब है जिसके अपने घर के। फिर दुर्लभ क्या उसके जन को, नर हो ना निराश करो मन को। करके विधि बात ना खेद करो, करके विधि बात ना खेद करो। निज लक्ष्य निरंतर भेद करो। बनता बस उद्यम ही विधि है, मिलती जिससे सुख की विधि